सामने ECR है, इंजन कंट्रोल रूम। वहाँ से इंजन को कंट्रोल किया जाता है, इसके लिए इंजन कंट्रोल रूम नाम है। और ये देख सकते हैं आप लोग, ये बॉयलर है। ये जो है कि बॉयलर कंपोजिट बॉयलर है। यहाँ पे इसका पैनल है। और ये हमारा स्टीयरिंग रूम है, आप लोग देख सकते हैं। और ये हाइड्रोलिक पावर पैक, इसको हाइड्रोलिक मशीन बोलते हैं। और यहाँ से नीचे इमरजेंसी फायर पंप मिलेगा आपको देखने के लिए। यहाँ से ये देख सकते हैं, यहाँ पे 2 इमर्शन सूट रखा हुआ है। और ये अपना देख सकते हैं टैंक है। ये यहाँ से इमरजेंसी फायर पंप रूम है। नीचे दिख रहा होगा, बिल्कुल साफ एंड क्लियर है। और ये फाइट फिल्टर रखा हुआ है। देख सकते हैं आप लोग, ये है इंसिनरेटर या इंसिनरेटर है। और ये हमारा ये बॉयलर फीड पंप है। ये हॉट वेल टैंक है। ये 2 एयर बॉटल्स हैं। मैं इसमें बहुत ज़्यादा नहीं बता रहा हूँ, जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। और ये सामने वेस्ट ऑयल टैंक है। और ये डीजल टैंक है, डीजल का सर्विस टैंक है। नो हॉट वर्क की परमिट रहता है यहाँ पे। और यहाँ पे एफओ का सेटलिंग टैंक, सर्विस टैंक एंड सर्विस टैंक नंबर 2। और ये आपको देख सकता है एक एयर मशीन है। और ये यहाँ से सामने आपको जो दिख रहा है, ये ECR सामने से, अभी वहाँ से मैं आप लोगों को दिखाया था। ये ECR है, इंजन कंट्रोल रूम। और ये हमारा जो है कि एयर कंडीशनर यूनिट रूम है। यहाँ से देख सकते हैं, ये यहाँ पे रेफ्रिजरेटर है, 1 नंबर और 2 नंबर। और ये यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ये कंप्रेसर 1 नंबर और 2 नंबर यहाँ से चल रहा है। अभी AC है। अभी हम फिर इसे यहाँ से वापस निकलते हैं। आज का वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है। और ये अभी मैं सेकंड प्लेटफार्म पे चल रहा हूँ। ये मेन इंजन का जैकेट कूलर है। और ये सामने फ्रेश वाटर जनरेटर है। और ये यहाँ पे अपना फ्रेश वाटर जनरेटर का पंप है। और ये अपना लूब ऑयल फिल्टर पंप है मेन इंजन। ये लूब ऑयल कूलर है मेन इंजन का। और ये अपना टर्बो चार्जर पीछे से आप लोगों को दिख रहा है। और ये हमारा प्यूरीफायर रूम है, आप लोगों को दिख सकता है। इसमें बहुत साउंड आएगा, शायद मेरी आवाज़ इसमें ना जाए। हमारा कंप्रेसर है नंबर 1 एंड नंबर 2। तो वो हमारा छोटा सा इमरजेंसी कंप्रेसर है। और ये इमरजेंसी एयर बॉटल है। और ये अभी आप लोगों को दिख रहा होगा, ये है जनरेटर नंबर 1, नंबर 2 एंड नंबर 3। और ये हमारा बॉयलर वाश टैंक है। और ये हमारा जनरेटर का जैकेट कूलर है। प्राइमरी टैंक है। और ये अपना सीवेज, ये सीवेज टैंक है यहाँ। और ये हमारा जो हम लोग का नहाने का पानी होता है, हाइड्रो 4 यूनिट। ये है अपना फ्रेश वाटर टैंक, देख सकते हैं। हाइड्रो 4 इसको बोलते हैं हम लोग।
और अभी हम बात करते हैं मेन इंजन की तरफ चलेंगे। ये देख सकते हैं अपना पूरा मेन इंजन है। अभी इसके नीचे यहाँ से जाके दिखाएंगे, उससे पहले कि मैं आपको यहाँ से वर्कशॉप एरिया दिखा देता हूँ। ये ब्लास्ट वाटर सिस्टम है और यहाँ पे लेंथ मशीन है, ड्रिल मशीन है, इंजेक्टर टेस्ट मशीन है अपना, और ये अपना स्टोर रूम है। और ये अपना कुछ स्पेयर पार्ट्स जो है कि स्टैंड बाई में रखा हुआ है। और इसके बाद अब हम यहाँ से नीचे चलते हैं। और ये अपना आ गया स्केविंग डोर प्लेटफार्म, मैनोवरिंग प्लेटफार्म इसको बोलते हैं। ये अपना सिलेंडर ऑयल जो होता है उसका ये बूस्टर पंप है, आप लोग देख सकते हैं, इसमें दिखेगा बिल्कुल साफ। और उसके बाद अभी हम नीचे चलते हैं। ये अपना फायर एंड जीएस पंप, मतलब जनरल सर्विस के लिए भी यूज होता है और फायर पंप में भी यूज होता है। और ये दूसरा आ गया हमारा ब्लास्ट पंप। और ये अपना मेन सी वाटर पंप है, नंबर 1 एंड नंबर 2। और ये अपना फ्रेश वाटर का पंप है, इजेक्टर पंप इसको बोलते हैं। और ये अपना पीछे साइड से देख सकते हैं मेन इंजन का है। और ये अपना जो पीछे साइड में दिख रहा है एयर कूलर है। मैं आप लोगों को बहुत जल्दी दिखा रहा हूँ इस वीडियो में। और ये अभी देख सकते हैं 1 नंबर और ये 2 नंबर जो है कि हमारा लूब ऑयल प्यूरीफायर है। और यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है ये है ऑयली वाटर सेपरेटर, OWS इसको बोलते हैं, ऑयली वाटर सेपरेटर। और ये आपको यहाँ पे नीचे दिखेगा स्टर्न ट्यूब का पंप है, वहाँ पे स्लज पंप है, ये बीच पंप है हमारा। और ये यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, इस साइड से आप लोगों को दिखा पूरा। और यहाँ से अभी हम वापस चलते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ से ऐसे ऊपर में हमको जाना है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताइए। और जो है कि ऐसी वीडियो मैं आप सबके लिए लाते रहूँगा। और जो है कि तब तक के लिए अभी बाय बाय, टेक केयर।